Make the ground shake. How to connect your stuffs like Gmail, Android device, Facebook, YouTube, and even other household electronic items and to automate your tasks. क्या आपने कभी इंटरनेट ऑफ थिंग्स यानी IoT के बारे में सुना है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स एक इंटरकनेक्शन है जिसकी मदद से डिवाइसेस को आपस में जोड़ा जा सकता है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स की मदद से उन डिवाइसेस जो इंटरनेट की हेल्प से एक्सेसिबल होते हैं, जैसे आपका स्मार्टफोन, आपका ईमेल, आपकी लोकेशन, फेसबुक अकाउंट, इवन आपकी कार, टीवी, बल्ब, वॉशिंग मशीन एट्सेट्रा को भी बहुत आसानी से जोड़ा जा सकता है। यानी आप कर सकते हैं अपनी डेली एक्टिविटीज़ को ऑटोमेट, जो बनाएंगी आपकी लाइफ को और आसान। वीडियो के अंत में आप ये भी जानेंगे कि ये सब करने के लिए आपको एग्जैक्टली करना क्या है। तो आइए जानते हैं कि IoT की मदद से आप क्या क्या कर सकते हैं जो बनाएंगी आपकी लाइफ आसान। स्क्रीन पे सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने इन 4 टास्क को जो मेरे फेवरेट है मैंने ऑटोमेट किया हुआ है। सबसे पहला टास्क है गेट अ नोटिफिकेशन एवरी टाइम यू कम होम। यानी ऑफिस से जैसे ही मैं अपने घर या उसके आसपास वाले रीजन में वापस आता हूँ तो GPS से ये ट्रैक करके तुरंत ही एक SMS ट्रिगर करता है जो कि मेरे बताए हुए नंबर पे चला जाता है, जिससे कि मेरे फैमिली मेम्बर्स को ये पता चल सकता है कि मैं घर आ गया हूँ। दूसरा टास्क यहाँ जो मैंने लगाया है वो है टेक्स्ट योर लॉस्ट एंड्रॉइड फ़ोन टू टर्न द रिंगर वॉल्यूम अप बाय 100%। कई बार आपके साथ ऐसी सिचुएशन आती है कि आपका फ़ोन आपके ही रूम में है, आपके घर में है, लेकिन आप उसको ट्रेस नहीं कर पा रहे हैं। इवन दूसरे फ़ोन पे कॉल करने पे भी वो रिंग नहीं हो रहा है, बिकॉज आइदर वो साइलेंट मोड पे है या उसका रिंगर वॉल्यूम काफ़ी कम पे सेट है। इस सिचुएशन में ये काफ़ी यूज़फुल है। आपको करना क्या है, आपको सिर्फ एक SMS भेजना है किसी और का मोबाइल की मदद से और स्पेसिफाइड टेक्स्ट के साथ, जैसे रिंग या कुछ और भी हो सकता है। तो जैसे ही मैसेज मोबाइल पे रिसीव होगा इट विल टर्न द रिंगर वॉल्यूम बाय 100% और आप उसे आसानी से ट्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे थर्ड टास्क भी ऑलमोस्ट सिमिलर है। रिसीविंग अ टेक्स्ट कंटेनिंग रिंग विल सेट द रिंगटोन वॉल्यूम टू 100% एंड कॉल योर डिवाइस। चौथा टास्क यहाँ मैंने जो लगाया है उसकी मदद से मुझे ईमेल मिलेगा अगर कल बारिश होने वाली है तो एक तरह से ये मुझे रिमाइंड भी कराएगा कि मुझे अपना रेनकोट कल ऑफिस के लिए निकलने के लिए ले लेना चाहिए। इसी तरह बहुत सारे टास्क को ऑटोमेट किया जा सकता है। यहाँ बहुत सारे एग्जांपल्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यू कैन सेट अ अलर्ट फ्रॉम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इफ़ अ डिसीज आउटब्रेक न्यूज़ इज़ देयर। यू कैन ऑल्सो गेट अ नोटिफिकेशन एवरी टाइम ऑन योर फोन व्हेन एन एस्ट्रोनॉट एंटर्स द स्पेस। अगर आप चाहते हैं कि इंस्टाग्राम पे डाली गई आपकी फ़ोटोज़ ऑटोमेटिकली ड्रॉप बॉक्स पे बैकअप क्रिएट हो जाए उसका, तो उसके लिए भी इस टास्क को आप ऑटोमेट कर सकते हैं। इस तरह बहुत सारे टास्क को IoT की मदद से ऑटोमेट किया जा सकता है। जैसे ही आप ऑफिस पहुँचें, आपका मोबाइल वाइब्रेट मोड पे सेट हो जाए और घर वापस आते ही वापस से रिंगर मोड ऑन हो जाए। जैसे ही आप ऑफिस छोड़ के निकलें आपका फ़ोन अनम्यूट हो जाए। जैसे ही आपके फ़ोन की बैटरी लेस देन 50% या बहुत ही लो हो तो उसका वाईफाई बंद हो जाए। तो अब आपको बताते हैं कि हाउ टू डू दिस। वैसे तो IoT के लिए बहुत सारे तरीके आजकल हैं, लेकिन मैं आपको सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला सबसे पॉपुलर तरीका बताता हूँ। इसके लिए आपको IFTTT का यूज़ करना होगा। IFTTT.com एक वेबसाइट है जिस पर आपको जाना है और इसकी मदद से आप अपने इंटरनेट एक्सेसिबल डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं और कर सकते हैं अपने डेली टास्क को ऑटोमेट। IFTTT स्टैंड्स फॉर इफ़ दिस देन दिस। यानी IFTTT की भाषा में बोलें तो इफ़ दिस वुड बी द ट्रिगर देन दिस वुड बी द एक्शन। IFTTT आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशन के रूप में भी मिलेगा जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहें तो वेबसाइट पर ना जाके एंड्रॉयड ऐप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि IFTTT का इस्तेमाल किस तरह से करना है।
इस तरह के ऑटोमेशन से आप अपनी स्मार्ट टीवी, कार, इलेक्ट्रिक बल्ब, गीज़र, वॉशिंग मशीन एट्सेट्रा को भी साथ जोड़ सकते हैं और उनसे रिलेटेड टास्क को भी ऑटोमेट कर सकते हैं। कौन कौन से डिवाइसेस कौन कौन सी सर्विसेज को सपोर्ट कर सकते हैं, यह जानने के लिए आपको जाना होगा IFTTT.com पे। और इवन यह साइट आपको डेली बेसिस पे खुद रिकमेंडेशंस भेजती है कि आपके लिए कौन कौन से टास्क ऑटोमेशंस अवेलेबल हैं और आप उन्हें करके अपनी लाइफ बना सकते हैं आसान। किसी भी तरह के क्वेश्चन या क्वेरीज़ के लिए आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। Make the ground shake.